Okay, friends, very good morning to all of you. So you are undergoing the induction program and most of you are the newly recruited teachers in the state government and you have to perform certain duties along with your curriculum. And one of such duties come under the societal development, the development of the nearby areas. And for this purpose, all the governments are working, all the government and central and state governments, they are working together to achieve certain targets. What are such targets? How such targets are coming? What are the relevance? All such things you have to understand. The most important thing is that we have only one globe or the planet Earth where we reside. From the global perspective, we have certain targets, and these all global level targets are decided by a body called United Nations. And as you know, due to the increase in pollution and increase in global warming, we are facing a lot of challenges. So this is the decade when we are talking about climate change and sustainable development. So we have to think and work in that direction. And the government of India is also doing a lot of work in that direction. Apart from it, India is basically a country of villages where the rural population is higher than the urban population. Means it's still 55 to 60% of our population, they reside in the villages. We live in the villages. So how the development of villages are important for us, and the government of India is running number of programs for development of villages and development of villages. So today we will talk about some of the important targets given by United Nations, and also we will talk about certain important missions and developmental projects undertaken by the government of India. So these are that will be the two important dimensions of discussion today. And then we will find out what may be the role of technical institutions and teachers in the polytechnic in engineering colleges, how we can play certain roles for the development of the society and protection of the environmental concern. So that thing we'll cover today. So in this session, we are going to cover, first of all, sustainable development goals and the various states which are working under this mission. Then what are the major government missions related to technical and vocational education? And what are the projects for sustainable development which we can plan as a teacher? And NITTTR Chandigarh has been doing certain work in this direction. So we'll show you, we'll try to demonstrate you that how we have done certain things in this area, and then we'll draw conclusion. So that will be kind of a presentation today. So first of all, the Niti Aayog has been established in place of Planning Commission of India. पहले Planning Commission of India होता था, उसके जगह पर नीति आयोग बनाया गया है, और ये नीति का भी एक फुल फॉर्म है, नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया। सो नीति आयोग का काम वही प्लानिंग कमीशन का काम है, जो कि पूरे देश के लिए प्लानिंग कर रही है, उसके लिए काम कर रही है। तो अभी नीति आयोग ने भी पिछले 5-7 सालों से 10 सालों से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को, जो यूनाइटेड नेशन का मिशन है, उसको ही ध्यान में रखते हुए सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को उन्होंने टारगेट दिए हैं। तो उसके हिसाब से एक स्टडी की गई 1-2 साल पहले। तो पहला जो गोल है, नो पॉवर्टी। व्हाट इज द गोल नंबर वन? वी हैव टू मेक फ्री ऑल ओवर द वर्ल्ड देयर शुड बी नो पर्सन इन पॉवर्टी। सो वी हैव टू एलिमिनेट पॉवर्टी। सो द गोल नंबर वन गिवन बाय यूनाइटेड नेशन फॉर ऑल द कंट्रीज व्हिच आर सिग्नेटरीज टू यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन दैट वी हैव टू रिड्यूस द पॉवर्टी। सो इन इंडिया we have achieved the target. Now the food production is better. Earlier we were facing lot of challenges before independence and during independence.
lot of challenges were there. Food production was very less. But nowadays, this is not a concern. And even Government of India is providing free food to the poor people of our country so that there will be no death due to hunger. So the poverty in this direction, which are the number one states, Tamil Nadu and Jammu and Kashmir, there is no poverty reported. So they are the two important states. They are at the better position. Otherwise, all other places, there is some report of poverty. Number two is the zero hunger. So it is also related. Nobody is hungry or not able to get the two meals or the even three meals in a day. So in this case, Goa and Chandigarh, there is no hunger reported so far. So this is a kind of an indicator as per the Niti Aayog. They are preparing this report every year. So every year they are reporting that how, and on the basis of certain indicators, various states are performing. So goal number three, the sustainable development goal number three, is the good health and well-being. So mental and physical health of the person is also an important thing, and World Health Organization is working for it. And health for all, that is the agenda given by the World Health Organization, and we have to take care of the health of all the people. Then number four comes in the field of education. So primary need, then it comes to the secondary need, that what we call quality education. So we have to provide quality education to all children of our whole of the world. So quality education has been reported in Himachal Pradesh and Chandigarh. They are at the top as far as the all states are concerned. So these states are doing better in comparison to other states. Then gender equality. Goal number five is the gender equality in all areas. So we have to develop certain plans where there is no gender discrimination. So from that point of view, we have to work. So in this, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir and Ladakh, there is no report of such kind of a gender discrimination. And Himachal Pradesh particularly, where the girls are more educated and they are participating in all sphere of development. Goal number six is the clean water and sanitation. As you know, the Government of India is running Swachh Bharat Abhiyan and drinking water mission. And under the drinking water mission or the Jal Pay mission, we are providing drinking water to all the people. So water supply is going to all the persons in the country. And sanitation, we have gradually made our country ODF, open defecation free, because that used to be the major problem. So last 6-7 years, massive works have been done under the Swachh Bharat Abhiyan, and toilets were constructed in large number. I think it's still 10-20% in Uttar Pradesh, Bihar and certain other districts, backward districts, still they may be going outside. Otherwise, more or less, this target has been achieved, and gradually we are becoming better from sanitation point of view. But as far as waste is concerned, particularly the solid waste is concerned, it is created in huge number, particularly in the urban areas, and we are unable to manage that solid waste, and that is the biggest problem all over the country. Then we come to the affordable and clean energy. So affordable and clean energy, where is the carbon emission is lesser and we can utilize such clean energy. For that purpose, Sikkim and Puducherry is at the top place. They are trying to work on solar, wind and other kind of energy, harnessing energy, and they are trying to work on such areas. Then the decent work and economic growth. So what is the decent work and economic growth? Under this, Telangana and Chandigarh has performed well. So all the states have to work for the better economic growth. So they are earning revenues from the various sources. Many a time, even sale of alcohol is a major contributor as far as the revenue for the state is concerned. That's how many of the states, they are unable to do away with the alcohol
alcohol selling alcohol except Gujarat and Bihar. No other states have come in the picture, and they have stopped sale of alcohol and all kind of beverages. So in economic growth, Telangana has done a good work, and even Chandigarh, because it's a small state, Chandigarh is a very, very small union territory, as you know. The ninth number goal is industry, innovation and infrastructure. So for the development of any country, industrial growth is important, then innovation is required, so that, and better infrastructure is also required. So as you know, the government of India has started a mission called what we call smart city mission, smart city development. So 100 city has been planned to develop in our country as a smart city. About 95 cities have been selected, but from the smart city, the budget is very, very less. Budget is very, very less. Even one city has to get a lot of funds. So under the smart city, the budget is very less. So they are trying to develop certain cities through better interventions. So that, like in Chandigarh is also one of the smart city. Like Varanasi is another smart city. Maybe in your other districts, they may be coming under the smart city. So industry, innovation and infrastructure in this area, Kerala, Gujarat, Daman and Diu, Delhi and Dadar and Nagar Haveli. So a lot of infrastructure and industries are coming in such states, and that kind of a development is a prominent development which are prevailing in this states. Then number 10 is recorded for reduced inequality. कितनी असमानता समाज में, जो असमानता है कितनी दूर हो रही है, इसको मद्देनजर रखते हुए अगर स्टडी किया जाए तो तेलंगाना एंड अंडमान निकोबार के नंबर ज्यादा थे. तो रिड्यूस्ड इनइक्वालिटी, वहां पर इनइक्वालिटी अमंग द रिच एंड पुअर कम है कंपैरिजन टू अदर स्टेट्स. देन द गोल नंबर 11 इज द सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज. एज यू नो, urbanization is taking place a very, very rapid way, and about 30% of the population at present, they are in the urban centers. So this number or this amount is going to increase in future. So about 40 to 50% of the population in the future are going to live in the cities. So we have to create sustainable cities where all kind of infrastructure is matching with the growth of the population or the coming population who are likely to join the cities. So from that point of view, some important initiatives have been taken by the various municipal corporations, government, and as well as there are certain rural urban missions have been also started, so that they can work in the urban areas where the rural area is adjoining to that cities. So sustainable cities and communities, it is goal number 11. Then goal number 12 is responsible consumption and production. What does it mean? We have to have optimum consumption, means what are the demands of the people, it should be fulfilled, and production should be also there in the state, so that we are not dependent. Gandhi ji kehte the na ki self-reliant villages hone chahiye, self-reliant India hona chahiye. तो ये कहते थे कि अपना कपड़ा खुद बनाओ, अपना भोजन यानी कि अपना फूड ग्रेन्स खुद ग्रो करो, कहीं जाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, और सारी चीजें अपने गांव में ही ग्रो करो. सो मेक अ सेल्फ रिलायंट विलेजेस सो दैट ग्रेजुअली होल ऑफ इंडिया विल बिकम सेल्फ रिलायंट एंड विल बिकम आत्मनिर्भर. सो रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन सो दैट वी डू नॉट डिपेंड मच ऑन द इम्पोर्ट. बाहर से हमें ज्यादा ना लेने की जरूरत पड़े. इसमें नागालैंड एंड चंडीगढ़ दो छोटे स्टेट हैं जो कि बहुत अच्छे एग्जांपल नहीं है. वी हैव टू हैव सम बिगर स्टेट्स आल्सो दैट दे आर परफॉर्मिंग बेटर इन कंजम्पशन एज वेल एज प्रोडक्शन. जॉब का भी नाम नहीं है. देन क्लाइमेट एक्शन. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज स्टार्टेड अ मिशन ऑन मिटिगेटिंग द क्लाइमेट चेंज, and that has been termed as climate action, and all the states are working in this direction to working on
mitigating the climate change issue. As you know, the temperature in this week has increased suddenly, and it was not observed earlier. 1 week back, the temperature was very, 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 very pleasant here. It was below 30 degrees, 20, 25 degrees centigrade. All of a sudden, it is 41. So we are facing such challenges, and certainly there is some kind of an impact of the global warming all over the world. So Karnataka and Lakshadweep have taken a lot of initiatives to mitigate the climate change issues. Then goal number 14, life below water. Many of the people in the coastal region, they depend on the fish and other kind of activity, fishery and other kind of activity. So how to maintain and sustain the life below water? So we have to create better ecological system so that water is clean, there is less pollution. Even the sea water, if it is not polluted, then it's much, much better. And as you know, जहाँ जहाँ पर ये नदियाँ समुद्र से मिलती हैं उस जगह पर एक स्पेशल इकोलॉजिकल जोन क्रिएट हो जाता है, उसको कहते हैं एस्चुरीज। वहाँ पर मछलियाँ बहुत अच्छे से ग्रो करती हैं, क्योंकि एक तरफ से नदी का स्वीट वाटर है और उधर से सैलाइन वाटर है, तो जहाँ पर संगम होता है उस इलाके में मछलियाँ का ग्रो करने का बहुत बड़ा साधन बन जाता है। सो दे आर कॉल्ड एस्चुरीज। So what to do about that? So we have to think about the life below water, and the river should also not be polluted. अगर वो river polluted होगा वो भी समुद्र में जाएगा तो वहाँ पर वो उतनी मछलियाँ नहीं grow कर सकती जितने की पहले किया करती थी। So life below water is very, very important. Then apart from that, life on land is also important. So how we are maintaining the greenery, how we are maintaining the wetland, how we are maintaining the forest, how we are maintaining the surroundings. So the life on land is also important, and for that purpose we have to work. Then more or less all such physical activities, we apart from it, then we have to develop peace, justice and strong institutions. How we can achieve such target? If our panchayats, if your municipal corporations, if our various organizations, if our industries, they are responsible, so they will work for the society and environmental protection. So then if all the bodies and organizations are working for the development of the people, for the development of the surrounding, then it will lead to the peace, justice, and it is through the strong institutions. In our country, these panchayats are the important institution in the villages, and in urban areas, municipal corporations are in the important institutions in the cities. Apart from it, various industries, they have to also work under CSR, common, क्या बोलते हैं, corporate social responsibility. उसके अंतर्गत भी आसपास के इलाके को उनको develop करना होता है. कई बार आपका polytechnic उस इलाके में आ रहा है तो कोई ना कोई आपके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम भी दे सकते हैं, आपको लैब डेवलपमेंट के लिए वो पैसे भी दे सकते हैं कि वहीं के कम्युनिटी के बच्चे वहाँ पढ़ने वाले हैं, तो ऐसा प्रोजेक्ट आप उनसे भी ले सकते हैं अंडर CSR. सो यू हैव टू इनवाइट सच इंडस्ट्रीज टू योर प्लेस एंड दे कैन ओपन सम लेबोरेटरी एट योर प्लेस. ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं पूरे देश भर में जहाँ की बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज ने, L&T ने या बड़े बड़े दूसरे महिंद्रा ने वहाँ पॉलिटेक्निक में अपने लैब बनाए हैं. यहाँ बगल में भी यहाँ पर महिंद्रा ने एक बहुत बड़ा लैब बनाया है यहाँ पर. सो ऑल सच थिंग्स आर पॉसिबल अंडर CSR, क्योंकि उनको पूरे बजट का 2% खर्च करना है जो कॉरपोरेट वर्ल्ड है अंडर द CSR. सो स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशंस आर देयर, एंड फाइनली द पार्टनरशिप फॉर द गोल्स. तो ये सारे गोल्स को अचीव करने के लिए various partnerships are required. So even developing nations and developed nations, they are working together to achieve this target. Why is this so? कि पूरे विश्व भर में जो सबसे बड़ी बात है कि सभी लोग मिलके काम करेंगे तभी पूरी पृथ्वी का बचाव हो सकता है. इसका कारण क्या है? इसका कारण आगे समझते हैं. So ये 18-19 में अलग अलग गोल को सभी को मिलाकर जो अलग अलग स्टेट्स का आकलन है, आंध्र प्रदेश नंबर 3 पर, इसको 67 पॉइंट्स मिले थे.
अरुणाचल प्रदेश 53, 55, बिहार को 50 मिले नीचे है, छत्तीसगढ़ 56, गोवा को 65 अंक मिले, गुजरात को 64, हरियाणा नंबर दो पे, सभी चीज को मिला जुला कर 69 पे, और हिमाचल प्रदेश भी 69 पॉइंट लेके सेकंड रैंक पर। तो सेकंड रैंक पर आप पहला कौन सा कंट्री स्टेट होगा वो देखा आप, एंड उत्तर प्रदेश कहाँ है वो भी देखना। केरला इज एट द टॉप, इट हैज स्कोर्ड 70 मार्क्स एंड इट इज एट द फर्स्ट। कर्नाटका को 66, महाराष्ट्र को 64, एंड इसी तरह से सबके मार्क्स जोड़े गए अलग अलग सारे कंपोनेंट्स में जो काम कर रहे थे उनको मिलाकर। महाराष्ट्र मेघालय 54 एंड मिजोरम अब राजस्थान सिक्किम तमिलनाडु एंड तेलंगाना 67, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश। तो 55 मार्क्स उत्तर प्रदेश को मिले हैं, बहुत ऊपर नहीं है। एंड चंडीगढ़ इज ऑल्सो एट द टॉप, तो चंडीगढ़ इज अ स्मॉल प्लेस एज यू नो, सो इसको भी 70 मार्क्स मिले। सो केरला एंड चंडीगढ़ इज एट द टॉप, सेकेंड नंबर पर हिमाचल प्रदेश एंड हरियाणा है, थर्ड नंबर पर दूसरे तेलंगाना और तमिलनाडु इस तरह से। तो ये सारे कंपोनेंट्स को मिलाकर जो हमारे जो 17 गोल्स थे उसमें अलग अलग स्टेट्स ने जो भी काम किया उस हिसाब से ये रैंकिंग हर एक साल की आ रही है। सो ऑल स्टेट्स आर वर्किंग फॉर द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। अब जो मेजर गवर्नमेंट मिशंस थे इसे तो नंबर 100 में होंगे जो मिशंस है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने शुरू किए हैं, जैसे नेशनल रूरल हेल्थ मिशन है, नेशनल लाइवलीहुड मिशन है। लेकिन अभी हम बात करेंगे केवल कुछ मिशंस की जिससे सीधा कंसर्न हमारे इंस्टीट्यूशन का या पॉलिटेक्निक का है, हम इसको डायरेक्ट डील करने वाले हैं। सबसे पहले स्वच्छ भारत अभियान। आप जैसे टीचर्स को ड्यूटी लगी थी 5-7 साल पहले, जो लोग टीचर्स थे अलग अलग विलेजेस में उनकी ड्यूटी लगी थी कि भाई ये देखिए कि सभी जगह ये मिशंस चालू हुए हैं, ये काम हो रहा है कि नहीं, इसमें क्या टॉयलेट्स बन रहे हैं, क्या अभी भी लोग बाहर जा रहे हैं, अगर बाहर जा रहे हैं तो उनको एक तो मना करना है और धीरे धीरे सारे जगहों पर टॉयलेट्स बनने चाहिए। सो 2014 द गवर्नमेंट स्टार्टेड द मेजर मिशन। जैसे ही 2014 में प्रधानमंत्री मोदी साहब आए तो उन्होंने पहले 15 अगस्त को पहले भाषण में क्या बात कहा, सबसे पहली बात यही कही कि स्वच्छ भारत बनाएंगे, कि भाई अभी भी लोग बाहर जा रहे हैं ये एक बहुत बड़ा स्टिग्मा है। When the people from outside they come to our place, what they see that it is not good. आप अगर मोबाइल देख रहे हैं तो बंद कर लीजिए प्लीज। सो बाहर से हिंदुस्तान में लोग आते हैं और वो एक इमेज लेके जाते हैं कि इंडिया इज अ वास्ट लेबोरेटरी, कहीं भी लोग खुले में शौच कर सकते हैं, इट इज फ्रीडम, एंड इट वॉज क्रिएटिंग अ बैड इमेज ऑफ द कंट्री कि भाई इतना बड़ा कंट्री है अभी भी लोग बाहर ओपन में ये काम कर रहे हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2010 के बाद से टोटल सैनिटेशन कैंपेन चलाया था, जिसमें कि आपने प्रियंका भारती का वो एडवर्टीजमेंट जरूर देखा होगा, जिसमें कि विद्या बालन के साथ में एक महिला है जिसने अपने ससुराल को पहले दिन ही आने के बाद छोड़ दिया। वो क्यों छोड़ा, क्योंकि वहाँ पर टॉयलेट नहीं थे, और फिर वो अपने मायके चले गई और तब तक वापस नहीं आई जब तक कि वहाँ पर टॉयलेट नहीं बन गया। सो सी बिकेम अ रोल मॉडल फॉर द ऑल विलेजर्स एंड ग्रेजुअली दिस वॉज प्रोपगेटेड एंड फाइनली अभी भी उत्तर प्रदेश की बहुत सारी जगहों पर इज्जत घर बनाए गए हैं। टॉयलेट का नाम क्या दिया, इज्जत घर, लेकिन वो इज्जत घर बड़े इज्जत से रखा हुआ, उसमें कंडे रखे हुए बंद करके और लकड़ियां मिल जाती हैं, उसका इस्तेमाल आज भी नहीं है, साफ पूरा साफ है वो। सो जिस पर्पस के लिए बनाया गया अभी भी कई जगहों पर अभी इस्तेमाल नहीं हो रहा है, लेकिन ये परसेंटेज काफी घट गई है। मे बी 25% ऑफ द पीपल दे आर नॉट यूटिलाइजिंग, लेकिन ये ग्रेजुअली एक माहौल बन गया, अब सब लोग टॉयलेट्स तो इस्तेमाल करने लगे हैं। तो स्वच्छ भारत मिशन में हमारा एक रोल है, इसमें हम लोग क्या काम कर सकते हैं ये आप सोच सकते हैं, खासकर वाटर मैनेजमेंट, वाटर रिसाइकलिंग, वाटर वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, इसमें हम अपना योगदान दे सकते हैं, और रेन वाटर हार्वेस्टिंग, आपके पॉलिटेक्निक के ऊपर जो छत का पानी है उसको कैसे आप
इकट्ठा करें और उसको ग्राउंड वाटर रिचार्ज के लिए इस्तेमाल करें, क्योंकि आप ज़्यादातर लोग उत्तर प्रदेश से हैं, सो आप प्लेन में हैं, सो ग्राउंड वाटर रिचार्ज करना हमारा एक प्राथमिक कर्तव्य बनता है, क्योंकि हम ग्राउंड वाटर से निकालते तो बहुत है लेकिन रिलीज उसमें वापस रिप्लेनिश नहीं हो रहा है, जो ग्राउंड वाटर टेबल है वो नीचे जाता जा रहा है, सो उसमें हम लोग अपना योगदान दे सकते हैं और स्वच्छ पीने के पानी की उपलब्धता पर भी हम लोग ध्यान दे सकते हैं। सेकेंड इम्पॉर्टेंट मिशन है वो क्लाइमेट चेंज मिशन है, उसके बारे में अभी डिटेल में बताता हूँ कि उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं। लेकिन तीसरा जो है उसमें एक हमारा पॉलिटेक्निक जुड़ा हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बार बार स्टेट गवर्नमेंट एज वेल एज सेंट्रल गवर्नमेंट आपको कुछ स्कीम्स देती है। एक स्कीम चलती है सभी जगह, कई पॉलिटेक्निक्स में, उत्तर प्रदेश में 60 पॉलिटेक्निक में चलती है, अभी थोड़ी सी बंद है, उसका नाम है सीडीटीपी स्कीम, कम्युनिटी डेवलपमेंट थ्रू पॉलिटेक्निक। पॉलिटेक्निक आसपास के गांव में डेवलपमेंट का काम कर सकती है, दैट इज नेम्ड एज सीडीटीपी स्कीम। इसके अलावा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चल रहा है जिसके अंतर्गत आपके पॉलिटेक्निक में कुछ ना कुछ ट्रेनिंग प्रोग्राम चलते हैं, 2-4 ट्रेनिंग प्रोग्राम हर एक साल चलाने पड़ते हैं कि गवर्नमेंट आपको वो काम देती है, वो 6 महीने 3 महीने 8 महीने 4 महीने का कोर्स होता है जिसको कि आपको करना होता है। सो स्किल डेवलपमेंट मिशन एक हमारा इम्पोर्टेंट काम है जिसमें पॉलिटेक्निक हिस्सा ले रहा है, और आने वाले दिनों में एक स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की, वह उन्नत भारत अभियान, उसमें भी पॉलिटेक्निक के टीचर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो यही कुछ हम इम्पोर्टेंट मिशन के ऊपर हम लोग आज चर्चा करेंगे। सो एक क्लाइमेट जो चेंज है वो एक बहुत बड़ा इशू है पूरे वर्ल्ड में, और समय समय पर बड़ी बड़ी ऐसी दुर्घटनाएं, ऐसी ऐसी घटनाएं घटती हैं जिससे क्लाइमेट पर विशेष प्रभाव पड़ता है। एक ये ऑस्ट्रेलिया में 2 साल पहले 2019 में वहां पर जंगलों में आग लग गया, उसके पहले अमेजन फॉरेस्ट में एक बहुत बड़ा आग लगा, तो अमेजन फॉरेस्ट जलने से बहुत तबाही हुई, इसके बाद ये फॉरेस्ट जल गया। तो फॉरेस्ट के जलने की तबाही के कारण क्या नुकसान है हमारे राजस्थान वाले बताएं, फॉरेस्ट अगर जल जाएगा तो क्या फर्क पड़ेगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, क्यों रेन नहीं होगा। आप कभी बॉम्बे गए हैं, वहां पर बहुत फॉरेस्ट है, तो ऐसा हुआ कि बस्तर में बॉम्बे से कुछ लोग गए, बस्तर एक ट्राइबल एरिया, फिर वहां पर लोगों से बात किया कि भाई आप लोग लकड़ी क्यों काटते हैं, पेड़ क्यों काटते हैं, तो वो बोल रहे भाई ट्राइबल लोग कि हम तो काटते हैं लकड़ी जरूरत के हिसाब से, तो वो लोग बोल रहे थे कि जंगल मत काटो भाई, जंगल काटोगे तो बारिश नहीं होगी। तो उसमें एक लड़का जो थोड़ा पढ़ा लिखा था वो बॉम्बे भी गया हुआ था, उसने उन लोगों से क्वेश्चन किया, अच्छा ये बताइए कि बॉम्बे में कितने ट्री हैं, तो वह ट्री नहीं होने से क्या बारिश नहीं होती है, तो वो उसका उत्तर नहीं दे पाया क्योंकि 4 महीने बॉम्बे में लगातार बारिश होती है। उसका कारण क्या है, एक ज्योग्राफिकल लोकेशन में वो जो वेस्टर्न घाट है उसके साथ ही बॉम्बे लगा हुआ है, और इस कारण से जब मानसून आता है तो लगभग 4 महीने लगातार वहाँ बारिश होती रहती है। वहाँ फॉरेस्ट, उस पर्टिकुलर जगह पर फॉरेस्ट का कोई रोल नहीं है, लेकिन आसपास जो फॉरेस्ट है नज़दीक में जो क्लाइमेटिक कंडीशंस है पुणे से लेकर और पूरे कर्नाटका तक, वहाँ पर फॉरेस्ट हैं वेस्टर्न घाट के, जिसके कारण से वो मानसून वहाँ पर कंजर्व करके रखता है। तो ये जो फॉरेस्ट का इम्पोर्टेंट रोल है, दे आर द लंग्स ऑफ द मदर अर्थ, इसीलिए फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए पूरे विश्व के जितने भी इन्वायरमेंटलिस्ट हैं और जो वैज्ञानिक हैं वो सोचते हैं कि जंगलों को किसी न किसी तरीके से बचाना चाहिए, क्योंकि दे आर द ओनली सेल्फ मैकेनिज्म गिवन बाय द मदर अर्थ। फॉरेस्ट ही एक ऐसा रिसोर्स है जो कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर सकता है और बदले में हमें ऑक्सीजन दे सकता है। तो सबसे ज्यादा अवशोषण जो है कार्बन का, एक तो समुद्र में उसके प्लैंकटन, क्योंकि समुद्र का एरिया 3/4 है, और इसके बाद फॉरेस्ट है। सो फॉरेस्ट आर द लंग्स ऑफ द मदर अर्थ, अगर ये नुकसान होगा और धीरे धीरे अगर घटता जाएगा तो ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ेगा और सी लेवल ऊपर बढ़ता जाएगा, ये बातें आप जानते हैं। सो द फॉरेस्ट को बचाना बहुत ही अहमियत की बात है, और इसके लिए पूरे विश्व भर में बहुत सारे प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट चलाए जाते हैं।
सबसे पहले समझिए कि वर्ल्ड ओवर ये पृथ्वी सम्मेलन क्यों शुरू हुए। हुआ ये कि 1971-72 में ऑल ऑफ ए सडन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के दाम तीन गुने बढ़ गए, जो डीजल और पेट्रोल $3 में एक बैरल मिला करता था उसका दाम $9 हो गया, सीधा तीन गुना बढ़ गया। अब तीन गुने बढ़ने से जितने भी यूरोपियन कंट्रीज थी और अमेरिका, क्योंकि वो फॉसिल फ्यूल्स यानी पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा निर्भर करता है, उन पर बहुत सारी गाड़ियां हैं, बहुत सारे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, उनके इंडस्ट्रीज हैं, ये सारे इसी पे डिपेंडेंट थी। अब जैसे ये तीन गुना पेट्रोलियम प्रोडक्ट के प्राइस बढ़े, अब उनकी इकोनॉमी में बहुत बड़े भूचाल आ गया, उनका एक बहुत बड़ा बर्डन ऑल ऑफ अ सडन बढ़ गया। अब इस कारण से हुआ ये कि जितने भी यूरोपियन कंट्रीज थे और अमेरिका, इन सारी इकोनॉमी पे जब असर पड़ा तो उन्होंने एक मीटिंग कॉल की अंडर द बैनर ऑफ यूनाइटेड नेशन कि भाई कुछ करो नहीं तो हम इस तरह से फिर तबाह हो जाएंगे। तो पहली मीटिंग किस कारण से हुई? पेट्रोलियम प्रोडक्ट के प्राइस बढ़ने के कारण से, और उसमें फिर इन्वायरमेंटल कंसर्न के ऊपर जिक्र होना शुरू हुआ और इंटरनेशनल इश्यूज के ऊपर जिक्र होना शुरू किया। तो पहला पृथ्वी सम्मेलन 1972 में स्टॉकहोम स्वीडन में आयोजित किया गया। इशू था पेट्रोलियम प्राइस के बढ़ने का और फिर एयर पोल्यूशन या वाटर पोल्यूशन जैसे इश्यूज के जो थे उसके ऊपर चर्चाएं होने लगी। तो पहला तो स्टॉकहोम में हो गया, दूसरा अर्थ समिट यूनाइटेड नेशन 1982 में नैरोबी में आयोजित किया, लेकिन अमेरिका ने इसका बहिष्कार किया और ये सम्मेलन उतनी देर ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया, लेकिन बहुत सारी इम्पॉर्टेंट इश्यूज के ऊपर यहाँ भी चर्चा हुई। लेकिन जो थर्ड समिट था वो बड़ा ही इम्पॉर्टेंट समिट था, वो था रियो डी जेनेरियो में, जो कि ब्राज़ील में आयोजित किया गया। सो रियो डी जेनेरियो में बहुत सारी मुद्दे पर डिस्कशन हुई और यहीं पर इसी बीच में 1987 में एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ्रेमवर्क बनाया गया, जिसके बारे में आप लोग पढ़ते या जानते हैं कि हम इस तरह से विकास करें ताकि अपने रिसोर्सेज को बचा कर रखें, हम नेचुरल रिसोर्सेज जो हमें मिला हुआ है धरोहर, जो एयर वाटर और फॉरेस्ट हमें मिला हुआ है, जो इकोलॉजी मिला हुआ है, उसको हम लोग बचा कर रखें और अगली पीढ़ी को लगभग उसी कंडीशन में दे दें जिस कंडीशन में हमने उसको यूज किया है। तो ये हमारे लिए एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो ये समिट जो थी 1992 की बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट के ऊपर विशेष फोकस करके ये चर्चाएं हुई। इसके बाद फोर्थ और समिट 2002 से में जोहान्सबर्ग में आयोजित किया गया। इस तरह से ये लगातार चल रहा है और इस बीच में ड्यू टू द क्लाइमेट चेंज के ऊपर कॉप बनाई गई, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो हर एक साल में पूरे कंट्रीज की एक मीटिंग होती है कि आपने क्लाइमेट चेंज को व्यवस्थित रखने के लिए क्या काम किए, कितने आपने रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट लगाए, कितनी जगह पे फॉरेस्ट प्रोटेक्शन किया, कहाँ आपने वाटर पोल्यूशन चेक किए, कितने ग्रीन प्रोजेक्ट्स किए, उसका आकलन हर एक साल किया जाता है। सो इस बार कॉप का जो मीटिंग था वो इजिप्ट में हुआ था, जिसमें कि कुछ इम्पॉर्टेंट डिसीजन लिए गए। सो इस तरह से ये जो अर्थ समिट्स हैं या फिर कॉप हैं, ये सारी जो मीटिंग हैं ये इम्पॉर्टेंट मीटिंग्स हैं जिसके अंतर्गत पूरे विश्व की पर्यावरण के ऊपर और डेवलपमेंट के ऊपर चर्चाएं होती हैं और उसके लिए प्रोजेक्ट्स तैयार किए जाते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी 2008 में ही एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया टू मिटिगेट क्लाइमेट चेंज। उसके अंतर्गत 8 मिशन बनाए गए हैं। सबसे पहला है नेशनल सोलर मिशन। तो 2-3 साल पहले फ्रांस गवर्नमेंट के साथ मिलकर हमने 100 बिलियन का एक बड़ा इंटरनेशनल प्रोजेक्ट चालू किया एंड इंटरनेशनल सोलर एसोसिएशन हमने तैयार किया है। तो ना अपने कंट्री में बल्कि दूसरे डेवलपिंग कंट्रीज में हम सोलर मिशन पे काम कर रहे हैं। सो नेशनल सोलर मिशन इज ट्राइंग टू वर्क ऑन इंक्रीजिंग द पोटेंशियल ऑफ हार्वेस्टिंग और हार्नेसिंग एनर्जी फ्रॉम द सन, सोलर एनर्जी। तो हमारे बहुत जगह पर सोलर
पैनल्स लगाए जा रहे हैं और वहां से फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की कोशिश की जा रही है। तो सोलर मिशन के अंतर्गत ये बड़े प्रोजेक्ट चल रहे हैं। मेजर प्रोजेक्ट्स राजस्थान में, गुजरात में, क्योंकि ये सोलर जो पैनल्स हैं उसके लिए बहुत बड़ा सरफेस एरिया चाहिए, सरफेस एरिया काफ़ी चाहिए। जहाँ पर आप बड़े बड़े पैनल लगाएंगे तब तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी। तो जहाँ वेस्ट लैंड है वहाँ पर सोलर एनर्जी के प्रोजेक्ट्स ज़्यादा काम करेंगे, अदरवाइज आप एग्रीकल्चर या फॉरेस्ट लैंड में सोलर पैनल्स नहीं लगा सकते। दैट इज़ नॉट गुड, क्योंकि ये सोलर पैनल्स अगर लगाएंगे तो इससे भी कुछ टेम्परेचर इंक्रीज करता है, क्योंकि रिफ्लेक्ट बैक करता है कुछ एनर्जी। तो इसके थोड़े से नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं, लेकिन सोलर मिशन के लिए हम लोग काम कर रहे हैं। सो द पहला मिशन इज कॉल्ड नेशनल सोलर मिशन। मिशन नंबर टू इज द नेशनल मिशन फॉर इनहेंस्ड एनर्जी एफिशिएंसी। तो आपने देखा होगा कि सभी जगह पर एनर्जी एफिशिएंट डिवाइसेस, जितने भी आजकल LED बल्ब हैं और ये सारे डिवाइसेस आजकल सभी जगह इस्तेमाल किए जा रहे हैं। सारे जो पुराने AC थे उसको एनर्जी एफिशिएंट डिवाइसेस में डेवलप किया जा रहा है। सो ऑल इंडस्ट्रियल एंड हाउस होल्ड अप्लायंसेस इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू एनर्जी एफिशिएंट मशीन्स एंड अप्लायंसेस। सो इसके ऊपर काफ़ी कुछ डेवलपमेंट आजकल हो रहा है। सो LED बल्ब आ गए हैं जिसमें कम एनर्जी खर्चा होता है। देन नेशनल मिशन फॉर सस्टेनेबल हैबिटेट। लोगों को किस तरह से घर बना के दिए जाएं ताकि वो सस्टेनेबल हो और उनमें रहने लायक हो, तो लोगों को घर बनाने का प्रोजेक्ट भी चलाया जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत, प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत गांव में और प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत शहरों में गरीब लोगों को सस्ते मकान बनाकर दिए जा रहे हैं अंडर द नेशनल मिशन ऑन सस्टेनेबल हैबिटेट, सो दैट इट कैन हेल्प अस इन creating less pollution and it providing better and habitable houses for the poor people. Then project number 4 is national water mission. इसमें काम तो अच्छा हो रहा है लेकिन planning बड़ी कमजोर है। आपने देखा होगा कि आपके शहर में, गांव में आजकल water supply scheme चल रही है। water supply scheme तो चल रही है और पाइप बड़े सस्ते से लगा देते हैं और कई बार सीवेज के बगल में सीवेज लाइन जा रही है उसी के बगल से निकाल देते हैं। तो जल जीवन मिशन के अंतर्गत पानी तो पहुंचाने की कोशिश की जा रही है लेकिन प्लानिंग इतनी बुरी है कि वो जो पानी सप्लाई है वो खराब हो जाएगा, क्योंकि उसमें कई बार सीवेज वाटर मिक्स होने के बहुत सारे डर हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि गर्मी के दिनों में खासकर कई तरह की बीमारियाँ फैल जाती हैं क्योंकि सीवेज वाटर उसमें मिक्स हो जाता है, उसमें जॉन्डिस हो सकता है, उसमें टाइफाइड हो सकता है, ऐसी सारी बीमारियां आ सकती हैं ड्यू टू द बैड प्लानिंग। अच्छा, हाँ लेकिन फिर भी कोशिश कर रहे हैं ये। बहुत सारे गांव में क्या किया उन्होंने, नीचे से पानी निकाल कर एक टैंक में ले जाते हैं फिर वहां से वाटर सप्लाई करते हैं। दोनों तरीके से वाटर सप्लाई की जा रही है। हेल्थ फॉर ऑल, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि 80-90% जो डिजीजेज है वो वाटर बॉर्न होते हैं, क्योंकि उसमें कोई ना कोई पानी के द्वारा अपने हम उसको इनटेक हमारे बॉडी में जाता है और इस तरह से बीमारियां होती हैं। सो वाटर इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग एंड इसके लिए हम लोग वाटर ट्रीटमेंट के लिए भी काफ़ी कोशिश की जा रही है एंड ड्यू टू दिस प्योरीफायर ऑल्सो वी आर नॉट गेटिंग अ हेल्दी वाटर। हेल्दी वाटर अभी नहीं मिल रहा है क्योंकि बहुत सारे उसमें मिनरल्स निकल जाते हैं। तो वो हमें वाटर मिशन के अंतर्गत कई सारे छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स हम कर सकते हैं अंडर द पॉलिटेक्निक। नेशनल मिशन फॉर सस्टेनिंग द हिमालयन इकोसिस्टम। पूरे देश का सबसे बड़ा इकोसिस्टम अगर है तो वो हिमालय है। हिमालय बचेगा तो फिर हिंदुस्तान बचेगा। एक बात आप लोगों को अपने जहन में रखना चाहिए कि हिमालय के फॉरेस्ट बचेंगे, हिमालय के रिसोर्सेज बचेंगे तो हिंदुस्तान बचेगा। कारण ये कि 25-26 नदियाँ जो हैं हिंदुस्तान की, ये सब हिमालय से निकलती हैं और 3 बड़े रिवर सिस्टम जो हैं हिमालय से निकलता है।
इंडस रिवर सिस्टम जो कि पश्चिमी क्षेत्र में जाकर अरब के सागर में मिलता है, जो सिंधु नदी होती है निकलती है, वो निकलती कहाँ से है? सबके सब तिब्बतियन पठार से निकलते हैं, यानी कि हमारे लेह लद्दाख का जो इलाका है वो तिब्बतियन प्लेटो है, वहाँ से सारी नदियाँ निकल रही हैं। फिर मध्य में गंगा रिवर सिस्टम और फिर पूरब में ब्रह्मपुत्र। तो तीन बड़ी नदियाँ जो हैं, इंडस रिवर सिस्टम, गंगेटिक रिवर सिस्टम एंड देन ब्रह्मपुत्र, ये तीनों की तीनों बड़ी नदियाँ और उसके साथ सहायक लगभग 30 नदियाँ हैं जो कि हिमालय से निकल रही हैं और पूरे उत्तर भारत को फीड कर रही हैं। सो उत्तर भारत पूरा के पूरा तरह से हिमालयन इको सिस्टम पर डिपेंडेंट है, तो इसको बचाने के लिए एक विशेष मिशन तैयार किया गया है और हिमालयन स्टेट्स में अलग तरह के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लगाने की संभावना है। देन द नेशनल मिशन फॉर अ ग्रीन इंडिया। सो ग्रीन एंड क्लीन इंडिया के लिए किस तरह से हम ग्रीनरी बढ़ाएं और किस तरह से वाटर पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन इसको कम करें, इसके लिए ग्रीन इंडिया का प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है। सो देयर इज अ मिशन कॉल्ड क्लीन डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स। उसमें बात यह हो रही है कि हम ग्रीन बिल्डिंग बनाएं, उसमें बात यह हो रही है कि पोल्यूशन फ्री करें इंडस्ट्रीज को, उसमें बात यह हो रही है कि रिवर को पोल्यूशन फ्री करें। सो हाउ टू क्रिएट अ ग्रीन इंडिया एंड इवन एयर पोल्यूशन को हम लोग चेक करें, तो इसके लिए काम चतो चल रहा है, लेकिन ये काम पर्याप्त नहीं है क्योंकि खासकर दिल्ली और इस NCR इलाके में नवंबर दिसंबर के महीने में हालत ये हो जाती है, वहाँ पर सांस लेने की भी जगह मतलब नहीं है और वो लोग बहुत बड़े बुरे हालत में रहते हैं। एज यू नो द एवरी ईयर दैट इज द मेजर प्रॉब्लम। देन नेशनल मिशन फॉर सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, क्योंकि एग्रीकल्चर एट प्रेजेंट केमिकल बेस्ड है और उसको धीरे धीरे कन्वर्ट करके हमें सस्टेनेबल बनाना है ताकि कम से कम केमिकल पॉल्यूशन हो और अच्छा फूड, हेल्दी फूड सभी लोगों को मिले, तो इस बात के लिए एक मिशन तैयार किया गया है। और इन सब के अलावा एक मिशन तैयार किया गया है कि भाई नेशनल मिशन फॉर स्ट्रेटेजिक नॉलेज फॉर क्लाइमेट चेंज। इसके अलावा समय समय पे हमें नॉलेज इकट्ठा करना पड़ेगा कि भाई क्लाइमेट चेंज से कैसे बचा जाए, तो इसलिए ये 8 मिशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाए हैं और इसके ऊपर कार्य हमें करना है, तो इसमें हम लोग अपना योगदान दे सकते हैं। इसके अलावा एक मिशन है दैट इज कॉल्ड नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन, जिसके अंतर्गत हम लोग तरह तरह की वोकेशनल ट्रेनिंग देकर ना केवल अपने स्टूडेंट्स को बल्कि आसपास के जो सेमी लिटरेट बच्चे हैं उनको भी वोकेशनल ट्रेनिंग देकर उनके लिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट या फिर वेज एम्प्लॉयमेंट का प्रबंध करना। सो नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन के अंतर्गत बहुत सारे कार्यक्रम चल रहे हैं, मुख्य रूप से प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चलती है, इसके अलावा कुछ और भी प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं। 2015 के हिसाब से एक रिपोर्ट बनाई गई नेशनल पॉलिसी ऑन स्किल डेवलपमेंट, उसमें आकलन किया गया कि हमारे यहाँ केवल 4.5% लोग ही ट्रेंड हैं, स्किल्ड हैं, जबकि विदेशों में ये परसेंटेज कितनी है, 52% इन यूनाइटेड स्टेट, 80% इन जापान, 80% लोग जापान के स्किल्ड हैं, किसी ना किसी ट्रेड का उनको ज्ञान है, ट्रेंड है वो, 96% इन साउथ कोरिया। तो साउथ कोरिया में आपको पता हो कि वहाँ पर जो यूथ है बड़े तरह तरह के प्रोडक्ट्स को डेवलप कर रहा है, सो साउथ कोरिया इज अ वेरी वेरी डेवलपिंग कंट्री, मतलब ग्रोइंग कंट्री, डेवलपिंग मतलब नहीं, ग्रोइंग कंट्री, इट इज डूइंग वेरी वेल। सो इस जगह पर जब इतने अच्छे स्किल्ड लोग हैं, हमारे देश में बहुत कम लोग स्किल्ड हैं, अभी भी जितने भी साधन हो उसके हिसाब से, अभी ये 4.7 से मान लीजिए 10% हो गया, तो अभी भी 90% लोग हमारे तो अनस्किल्ड हैं पूरी की तरह। सो इसके लिए पे हमें काम करना है और 2010 से 14 के बीच में एक रिपोर्ट तैयार की गई कि स्किल गैप स्टडी कंडक्टेड अंडर द स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। सो NSDC ने एक स्टडी कंडक्ट की कि अलग अलग स्टेट में अलग अलग जगहों पर कितनी स्किल रिक्वायरमेंट्स है, क्या गैप है, गैप बिटवीन इंडस्ट्रियल डिमांड्स एंड स्किल्ड पर्संस। ये गैप स्टडी क्या कैसे की गई कि कितनी रिक्वायरमेंट मार्केट में है और उसमें कितनी कमी है और हमारे पास ट्रेंड पर्संस नहीं है, तो इस तरह की स्किल गैप स्टडी की गई और उसमें ये पाया गया कि रिक्वायरमेंट लगभग 11 करोड़ स्किल्ड मैन पावर की थी
और वो 24 सेक्टर में, 24 सेक्टर अलग अलग सेक्टर थे, एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट, वाटर, दिस एंड दैट, ऑल सेक्टर में लेकर, इंडस्ट्रियल सेक्टर से लेकर 24 सेक्टर में लगभग 11 करोड़ लोगों के जॉब की मिलने की संभावना थी. एंड इन एडिशन 29.8 करोड़ फार्म एंड नॉन फार्म सेक्टर वर्कफोर्स नीडेड टू बी स्किल्ड, रीस्किल्ड एंड अपस्किल्ड. इसके अलावा हमें लगभग 30 करोड़ और लोगों को ट्रेन करने की आवश्यकता थी. तो एक बहुत बड़ी बात है कि इतने लोगों को हमें ट्रेन करना चाहिए. और अभी भी आपने लगातार पढ़ा होगा कि देयर इज अ वर्ड कॉल्ड डेमोग्राफिक डिविडेंड, क्योंकि हमारे पास जो 15 से 30 वर्ग के जो आयु के लोग हैं वो सबसे ज्यादा हैं. 35% लोग हैं पूरे कंट्री में जो कि इसी वर्ग में आते हैं. तो ये जो यूथ है उसको एक डेमोग्राफिक डिविडेंड के नाम से दिया गया है कि ये जो डेमोग्राफी है हमारे देश की, यंग पॉपुलेशन है, अगर इनको काम दोगे तो हमारी इकोनॉमी तेजी से ग्रो करेगी. अगर इनको काम नहीं दोगे तो, अगर ये ह्यूमन रिसोर्स नहीं बन पाएंगे तो फिर क्या करेंगे? फिर वो आतिक, क्या नाम था उसका, जिसको कि गोली मार दिया 3 लड़कों ने, आतिक अहमद. अब उन्होंने नाम कमाने के चक्कर में उसको गोली मार दिया, उनके पास और कोई सोच नहीं था. तो ऐसे बेरोजगार लोग पैदा होंगे तो उसमें से कुछ बेरोजगार जो हैं ऐसा काम भी करेंगे कि भाई और तो कुछ कर नहीं सके, कम से कम यही कर लो, अगर बदनाम हुए तो क्या नाम नहीं हुआ. सो अगर बेरोजगार होंगे लोग तो जैसे पंजाब पूरी तरह से गिरफ्त में है क्योंकि यहाँ पर ड्रग्स का एक बहुत बड़ा कारोबार चलता है. सो जो यूथ है वो किसी ना किसी ट्रैप में फंस रहा है और काफी बड़ी संख्या में जो यूथ है पंजाब का वो ड्रग्स के जाल में फंस गया और जिससे चलते उनकी लाइफ पूरी बर्बाद हो जाती है. सो इसलिए भी स्किल डेवलपमेंट का विशेष काम चल रहा है क्योंकि हम लोग उतना रोजगार नहीं दे पा रहे हैं ताकि ये लोग स्किल्ड होकर यहाँ नहीं तो आसपास के दूसरी कंट्रीज में या अरब कंट्री में जाकर कुछ अपना रोजगार करें और अपने जीने का साधन तैयार करें. सो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत ये प्लान किया गया 2015 में कि 10 मिलियन यूथ को हम लोग इसके अंतर्गत ट्रेनिंग देंगे. तो हमारी आप सारी व्यवस्थाओं को मिलाकर 5 से 7 लाख लोगों को हम ट्रेन कर सकते हैं एक साल में, क्योंकि हमारे पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं. तो 10 मिलियन लोगों को ट्रेन करने के लिए कम से कम आपको काफी समय लग जाएगा. Then, there is a scheme called Sankalp and Strive. There is a program called Sankalp, which focuses on the district level skilling ecosystem, and the Strive project, which aims to improve the performance of ITIs or other significant skilling interventions. So, हमारे इस government ने तरह-तरह के अच्छे-अच्छे नाम दिए हैं हमें. Sankalp program चलाया गया है district level पर ताकि डिस्ट्रिक्ट लेवल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को टारगेट दिया गया है कि भाई आप कुछ लोगों को स्किल करिए, ट्रेन करिए. उसी तरह से आईटीआईज को मजबूत करने के लिए भी स्किल डेवलपमेंट मिशन काम कर रही है. एंड इनिशिएटिव फॉर सेवरल मिनिस्ट्रीज, 20 सेंट्रल मिनिस्ट्रीज जो स्किल डेवलपमेंट का काम कर रही थी वो सभी को मिलाकर 2015 में मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप एक अलग मिनिस्ट्री बना दी गई है. तो उसके अंतर्गत ये सारे स्किल डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स आजकल चलाए जा रहे हैं. सो स्किल डेवलपमेंट में आज नहीं तो कल आप किसी ना किसी तरीके से जुड़ने वाले हैं, तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए. इसके अलावा CSR प्रोजेक्ट्स, अंडर द CSR आल्सो लॉट ऑफ इंडस्ट्रीज हैव बीन गिवन दिस असाइनमेंट सो दैट दे कैन ट्रेन आवर यूथ. L&T को मिला असाइनमेंट, टाटा ऑलरेडी पहले से ही करती है, यूथ को ट्रेन करती है, और बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो सारे लोगों को, यूथ को ट्रेन कर रहे हैं ताकि वो कुछ तो खुद रख लेते हैं, बाकी कुछ लोगों को दूसरी जगह पर काम मिलता है. सो द अंडर CSR दिस इनिशिएटिव्स हैव बीन मल्टीप्लाइड एंड लॉट ऑफ मनी इज बीइंग डाइवर्टेड टुवर्ड्स स्किल डेवलपमेंट. इसके अलावा एक स्कीम बनाई गई है तेजस इनिशिएटिव फॉर स्किलिंग एंड इट इज ट्रेनिंग आवर पीपल for the country like Middle East.
किस तरह से अपने लोगों को ट्रेन करें ताकि मिडिल ईस्ट में ये लोग कुछ जाकर काम करें, और वहाँ के गवर्नमेंट के साथ भी हमारा तालमेल है, हमारी जो एक्सटर्नल मिनिस्ट्री है उनके साथ तालमेल करके इस यूथ को वहाँ भेजती है। 80-90% जो दुबई और आबू धाबी और शारजा ऐसे जगहों पर जो लोग हैं वो सब हिंदुस्तान के, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, यही लोग होते हैं वहाँ पर। बाकी वहाँ की पॉपुलेशन 10% है, जो अरबियन पीपल है वो खाली 10% हैं, बाकी यहाँ के लोग वहाँ जाकर काम करते हैं, हर एक सेक्टर में काम करते हैं। सो स्किल डेवलपमेंट का क्या मिशन है? टू क्रिएट एंड टू एंड इम्प्लीमेंटेशन फ्रेमवर्क फॉर स्किल डेवलपमेंट, टू अलाइन एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्री डिमांड एंड वर्कफोर्स, टू बिल्ड कैपेसिटी फॉर स्किल डेवलपमेंट क्रिटिकल इन ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स, and to support weaker and disadvantaged sections of the society through focused outreach programs. So, जो गरीब लोग हैं उनको अलग तरह से ट्रेनिंग देकर उनको आगे बढ़ाने की योजना है, जैसे वाराणसी के आसपास जो बुनकर लोग हैं उनके लिए एक अलग स्कीम बनाई गई है, जो कि कारपेट इंडस्ट्री और वहाँ की साड़ी इंडस्ट्री में काम करते हैं उनको ट्रेन करके और उनको नए तरह से सपोर्ट देने की कोशिश की जा रही है। सो अलग अलग टारगेट ग्रुप को ये स्किल इंडिया के अंतर्गत हम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। एक आकलन के हिसाब से जो हमें मैन पावर चाहिए, जो स्पेशलाइज्ड स्किल्स हैं, जो कि बहुत टॉप क्लास की स्किल्स है, उसमें 4-5% लोगों की जरूरत है। जो स्किल्ड एंड फॉर्मली एजुकेटेड है उसमें 20-30% लोगों की जरूरत है। स्किल्ड फुली स्कूलिंग प्लस वोकेशनल ट्रेनिंग, उसमें भी 30-32% लोगों की, ऐसे लोगों की भी जरूरत है, और बहुत सारे अनस्किल्ड लोगों की जरूरत है, क्योंकि हमें लेबर फोर्स चाहिए जो कि आमतौर पर स्कूल ड्रॉप आउट है। तो अब मार्केट में इसी तरह की जॉब की डिमांड है, स्पेशलाइज्ड स्किल्स थोड़े कम चाहिए, लेकिन दूसरे सेमी स्किल्ड लोग हमें ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए, क्योंकि उनकी ज़रूरतें हर एक जगह पर। अब आपको एक स्कीम के बारे में चर्चा करते हैं, जो कि कम्युनिटी डेवलपमेंट थ्रू पॉलिटेक्निक के नाम से जाना जाता है। एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस स्कीम को काफ़ी पहले शुरू किया 1978-79 में, और ये स्कीम चालू हुई, और इसके अंतर्गत क्या क्या काम करते हैं। पहला मैन अंडर द स्किल डेवलपमेंट, फर्स्ट प्रोजेक्ट इज नेम्ड एज मैन पावर डेवलपमेंट, सेकेंड इज ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी। ये पॉलिटेक्निक को एक काम दिया गया कि वो 600 लोगों को ट्रेन करेंगे एक साल में, 300 पहले हाफ में और 300 दूसरे हाफ में। 600 लोगों को ट्रेन करने का टारगेट दिया गया। दूसरा दिया गया कि वो कुछ टेक्नोलॉजी तैयार करेंगे और गांवों में ले जाएंगे, इसके अलावा सर्विसेज करेंगे आसपास के गाँव में, जो जाकर कैंप करेंगे, जो जो ट्रेड चलाए जा रहे हैं उनके लोग जाकर वहां पर फ्री मेंटेनेंस एंड सर्विस का काम करेंगे। इलेक्ट्रिकल ट्रेड वाला इलेक्ट्रिकल का काम करेगा, कोई मैकेनिकल में कोई चल रहा है उसको उस डिवाइसेस को जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट ठीक करेगा। टेक्निकल सपोर्ट सर्विस एक अलग कंपोनेंट बनाया गया कि लोगों को गाइडेंस दिया जाए, कोई छोटी सी इंडस्ट्री तैयार करनी है, कोई वर्कशॉप बनाना है, या फिर कुछ कंस्ट्रक्शन का काम करना है, सो विद द हेल्प ऑफ द पॉलिटेक्निक दे कैन एग्जीक्यूट सच प्रोजेक्ट्स एंड डिसिमिनेशन ऑफ रिलेवेंट इंफॉर्मेशन थ्रू द पॉलिटेक्निक। सो पॉलिटेक्निक वॉज सेलेक्टेड एज अ रिसोर्स सेंटर। तो शुरू में 35 पॉलिटेक्निक बनाए गए, और सम ऑफ द पॉलिटेक्निक फ्रॉम योर प्लेस वॉज द लीड इंस्टीट्यूशन। एक IERT इलाहाबाद में है, वहाँ पे मिस्टर RN कपूर साहब होते थे, उन्होंने एक लीड लिया पूरे कंट्री में कि भाई हम इस तरह से पॉलिटेक्निक जो है गाँव के डेवलपमेंट के लिए काम करेगी, और उन्होंने कई सारे प्रोजेक्ट्स वहाँ पर लगाए। सो IERT को लेकर पहले 35 पॉलिटेक्निक शुरुआत में एज अ पायलट प्रोजेक्ट ये शुरू किया गया, लेकिन जब पॉलिटेक्निक के लोगों ने अच्छा काम किया तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने धीरे धीरे इस स्कीम को और बढ़ावा दिया, और इस स्कीम के अंतर्गत अभी 2 साल पहले तक 17 लाख रुपए पर ईयर एक इंस्टीट्यूशन को दिया जाता था, जिसके अंतर्गत वो 600 लोगों को ट्रेन करते थे और आसपास के इलाके में एक्सटेंशन सेंटर ओपन करते थे। एक्सटेंशन सेंटर वो एक मोबाइल सेंटर होता था जहाँ पर बच्चे आकर ट्रेनिंग लेते थे और वहाँ पर सारे रिसोर्सेस और इक्विपमेंट पहुँचा दिए जाते थे। मान लीजिए इलेक्ट्रिकल ट्रेड की मोटर वाइंडिंग की ट्रेनिंग करनी है,
किसी एक विलेज के विलेज में जाकर, तो वहाँ 20-25 बच्चे इकट्ठे होंगे, वहाँ ट्रेनिंग 3-4 घंटे तक दी जाएगी और वहाँ पर सारे इक्विपमेंट भी रखे जाएंगे वहाँ किसी रिसोर्स सेंटर में किसी एक इंस्ट्रक्टर के मदद से। तो इस तरह से स्किल डेवलपमेंट का काम ये शुरू हुआ 78-79 में। शुरू में 35 पॉलिटेक्निक थे और 2000 आते आते लगभग 500 पॉलिटेक्निक पूरे हिंदुस्तान में इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत काम करने लगे। दूसरा प्रोजेक्ट था ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी, ताकि ये छोटे छोटे टेक्नोलॉजी बना के गाँव के लोगों के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। मान लीजिए वाटर हार्वेस्टिंग करनी है तो वो इरिगेशन के लिए कोई सिस्टम बना सकते हैं, वाटर हार्वेस्टिंग के लिए कोई सिस्टम बना सकते हैं, एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट्स को ठीक कर सकते हैं। तो ऐसी सारी टेक्नोलॉजी बनाई जाने लगी और ये सारे कंपोनेंट्स रखे गए और इसके अंतर्गत काम शुरू हुआ। तो सबसे बड़ा काम क्या था? वोकेशनल ट्रेनिंग, 3-6 महीने की ट्रेनिंग, ज़्यादातर 6 महीने की ट्रेनिंग। वोकेशनल ट्रेड्स में ट्रेनिंग दी गई, तो इन लोगों ने ट्रेनिंग प्राप्त करके या तो अपने गांव में कोई वर्कशॉप खोल लिया, दुकान खोल ली, रिपेयर शॉप खोल लिया, या फिर नज़दीक की इंडस्ट्री में लग गए। इसके ट्रेनिंग के अंतर्गत काफ़ी जो स्टूडेंट्स थे इससे सीखकर विदेशों में भी चले गए, जैसे पंजाब से, हरियाणा से और दूसरी जगहों से। उन्होंने ये 6 महीने की ट्रेनिंग ली, एक सर्टिफिकेट मिल गया और ये सर्टिफिकेट काफ़ी दूसरे कंट्रीज़ में वैलिड था, क्योंकि इसके ऊपर लिखा हुआ था मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और ये पॉलिटेक्निक ये सर्टिफिकेट जारी करती थी आफ्टर द कम्प्लीशन ऑफ ट्रेनिंग। उनका एक टेस्ट लेकर फिर ये सर्टिफिकेट्स उनको दे दिए जाते थे। तो एक तमाम तरह के ट्रेड थे जो लड़के और लड़कियां इसमें ट्रेनिंग प्राप्त करते थे और जिसके बाद वो अपना कोई स्वरोजगार शुरू करते थे। इसी तरह से एक स्कीम आई है 2014 में, उसका नाम है उन्नत भारत अभियान। तो उन्नत भारत अभियान की जो शुरुआत है वो IIT दिल्ली में एक सेंटर फॉर रूरल डेवलपमेंट एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट है उनके द्वारा किया गया है। वहाँ के कुछ टीचर्स ने ये सोचा कि इंजीनियरिंग कॉलेज और हायर टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस के लोग भी गांव के डेवलपमेंट में मदद करें। तो शुरू शुरू में उन्होंने सोचा कि जितने भी IITs हैं और IIMs हैं वही पहले शुरुआत में काम करेंगे। तो स्कीम स्टार्टेड विद IITs एंड IIMs, लेटर ऑन इट वाज प्रोपेगेटेड एंड एक्सपेंडेड टू मेनी अदर इंस्टीट्यूशंस। तो शुरुआत तो केवल IITs के साथ हुई, लेकिन धीरे धीरे ये स्कीम जो है आप पॉलिटेक्निक तक पहुंचा दी गई है। कैसे पहुंचाई गई है? तो टॉप लेवल पर IITs और IIMs और NITs काम कर रहे हैं, NITTTR भी उसमें से एक है, और इस तरह से एक नेटवर्क बनाई गई और इस सभी के पीछे दो लोगों के योगदान और उनके विचारों का संकलन किया गया। पहला, How to make our villages self-reliant? It was given by the father of nation, Gandhi ji. And second, how to make our country a superpower of a developed country? उन्नत कैसे बनेगा? तो हमें टेक्नोलॉजी की जरूरत पड़ेगी। तो दोनों चीजों को मिलाकर, they are the two role models on which our people they conceptualize this whole concept of उन्नत भारत अभियान। और इसके अंतर्गत कैसे काम चल रहा है? IIT दिल्ली एक नेशनल कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूट है, उसका नाम है NCI। उसके नीचे लगभग 40 रीजनल कोऑर्डिनेटिंग सेंटर हमारा ये संस्था भी है जो कि पंजाब और चंडीगढ़ स्टेट को देखभाल करता है। इसके अलावा जितने भी रीजनल कोऑर्डिनेटिंग सेंटर हैं ज़्यादातर NITs हैं, कुरुक्षेत्र को, हमीरपुर को, आपके UP में दो हैं, एक IIT रुड़की उत्तराखंड के लिए और यूपी में एक BHU IIT BHU, और इसके अलावा एक संस्था और है यूपी में, दो RCI रीजनल कोऑर्डिनेटिंग सेंटर। सो ये रीजनल कोऑर्डिनेटिंग सेंटर्स के अंतर्गत छोटे छोटे प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटिंग इंस्टीट्यूट्स होंगे, वो पॉलिटेक्निक हो सकता है, वो इंजीनियरिंग कॉलेज हो सकता है। सो यू एज अ PI हैव टू वर्क इन 5 सिलेक्टेड विलेजेस। आप अपने पॉलिटेक्निक के नज़दीक में आपको 5 गांव सेलेक्ट करने हैं और वहां पर सर्वे करके कुछ छोटे छोटे इंटरवेंशंस करने हैं। तो ये काम सारे पॉलिटेक्निक को दिया गया है। आपके डायरेक्टरेट की तरफ से समय समय पे पत्र आता होगा कि भाई आप अपने इलाके में 5 गांव सेलेक्ट करिए और उस 5 गांव में कुछ ना कुछ इंटरवेंशन करिए, कुछ NSS कैंप के जरिए उन लोगों को मदद करिए और कुछ ना कुछ आप काम पास के 5 विलेजेस में करिए। तो एक नेटवर्क बना हुआ है जिसके अंतर्गत ये काम चल रहा है, ये ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है।
इसके मेन कंपोनेंट्स हैं जिसमें कि ज्यादातर इनका फोकस है, पहला है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, दूसरा है वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट, तीसरा है रिन्यूएबल एनर्जी, चौथा है रूरल इंडस्ट्रियलाइजेशन और लाइवलीहुड, देन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट एंड हाउ टू क्रिएट बेसिक एमिनिटीज। एक अब्दुल कलाम साहब ने एक स्कीम चालू की थी, उसका नाम था पूरा प्रोविजन ऑफ अर्बन एमिनिटीज इन रूरल एरियाज। उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था कि 15-20 गांव को मिलाकर वहां पर क्लस्टर बनाओ जहां पर सारी सुविधाएं होनी चाहिए, एजुकेशन की, हेल्थ की और मार्केटिंग की, बैंकिंग की। सो वी हैव टू क्रिएट सच काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर सराउंडिंग टू द इन 20-30 विलेजेस एंड दैट क्लस्टर विल हैव ऑल काइंड ऑफ एमिनिटीज एंड दैट इज अ काइंड ऑफ एमिनिटीज दैट वाज नेम्ड एज पूरा PURA। तो उस कॉन्सेप्ट को भी इसमें कुछ ना कुछ उसका भी प्रयोग किया गया है। सो बेसिक एमिनिटीज के ऊपर काम किया गया। सो बिजनौर से कोई आया, जानसठ वाला है कोई व्यक्ति है यहाँ पर, तो वहां से बगल में बिजनौर में एक पॉलिटेक्निक है, उसका नाम है RVIT पॉलिटेक्निक। उनके साथ मिलकर हम लोगों ने NITT और चंडीगढ़ ने कुछ स्टडी किया और वहां के आसपास के गांव में हम लोगों ने कुछ काम किया। तो आमतौर पर जो उत्तर प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र का जो इलाका है वहां पर ये ओपन ड्रेनेज की समस्या है। कहीं कहीं बगल की इंडस्ट्री से पोल्यूटेड वाटर उस गांव में आता है और अल्टीमेटली वो रिवर गंगा में या यमुना में मिल रहा हो। सो इंडस्ट्रियल वेस्ट है गांव में, ये ओपन सैनिटेशन है मतलब ड्रेनेज है जिससे बहुत सारी समस्याएं हो सकती है, या फिर टॉयलेट्स है, इस तरह की सारी चीजें आप देखेंगे तो सैनिटेशन की व्यवस्था अभी भी बहुत बेकार है काफी जगह। तो ऐसे कुछ हम लोगों ने आइडेंटिफाई किए प्रॉब्लम और इन प्रॉब्लम्स के साथ में हम लोगों ने उस एरिया में छोटे छोटे कुछ काम किए। क्या छोटे छोटे काम किए? अभी तक जितना भी हम लोग काम करते रहे उसके अंतर्गत हमने 10 प्रोजेक्ट सोचे हैं जो कि गांवों के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए काम आएगा। इस सेंटर ने जो NITTR का रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है उन्होंने काफी सिंथेसिस के बाद में 20-25 साल के अनुभव के हिसाब से हमने ये 10 प्रोजेक्ट सोचे हैं जो पॉलिटेक्निक के माध्यम से या हम लोग उस पर योगदान दे सकते हैं। पहला सैनिटेशन, दूसरा वाटर सप्लाई, तीसरा वाटर पोल्यूशन चेक, चौथा वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट फ्रॉम इरिगेशन पॉइंट ऑफ नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू, चौथा सॉयल हेल्थ मैनेजमेंट जिसमें हमने केमिकल्स डाल के मिट्टी को हमने उसकी सेहत खराब कर दी है। सो वी हैव टू इंक्रीज द फर्टिलिटी ऑफ द सॉयल सो दैट बेटर प्रोडक्शन सिस्टम कैन बी डेवलप्ड। इन एग्रीकल्चर वी कैन डू द अलाइड एक्टिविटीज एंड फॉरेस्ट्री एंड हर्बल प्रोडक्ट्स को हम लोग बढ़ावा दे सकते हैं। हाउसिंग में हम लोग काम कर सकते हैं बेटर हाउसिंग स्ट्रक्चर के लिए। रिन्यूएबल एनर्जी को हम लोग डेवलप कर सकते हैं, उसको ग्रो कर सकते हैं, और IT एप्लीकेशन इन एजुकेशन एंड अदर फील्ड्स इवन इन हेल्थ वी कैन डिवाइस सम मैकेनिज्म्स एंड वी कैन सपोर्ट। सो ये 10 तरह के प्रोजेक्ट्स के बारे में हम लोग यहाँ पर कई तरह के काम करते रहे। उसमें से एक काम जो हम लोगों ने जो किया वो था वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट। आमतौर पर उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और सभी जगहों पर आप देखेंगे जो तालाब है, क्योंकि सभी जगह घर में शौचालय बन गए और शौचालय से जुड़ता हुआ उसका जो वेस्ट वाटर है वो आमतौर पर तालाब में इकट्ठा हो जाता है। सो इट हैज बिकम अ सीवेज पॉन्ड। जितने भी तालाब अपने गाँव के हैं आज की तारीख में वो इस तरह की स्थिति बन गई। अब वो सीवेज पॉन्ड में जो पानी की क्वालिटी है वो अच्छी नहीं है। इसको अगर इरिगेशन में इस्तेमाल करोगे तो इसका प्रभाव अच्छा नहीं पड़ेगा। सो हाउ टू ट्रीट दैट वाटर, उसके ट्रीटमेंट के लिए हम लोगों ने एक मेथड चुना जिसमें पौधों के माध्यम से वेस्ट वाटर को ट्रीट करने का तरीका ढूंढा गया। व्हाट वाज दिस टेक्नोलॉजी इज नेम्ड एज फाइटो रिमेडिएशन। फाइटो मीन्स प्लांट्स एंड रिमेडिएशन मीन्स ट्रीटमेंट। सो ट्रीटमेंट ऑफ वेस्ट वाटर थ्रू प्लांट्स। तो हमने एक तरह का प्लांट चुना जिसको कहते हैं केली के फूल होते हैं जो आपके बगल में मिलते हैं। इट इज कॉल्ड कैना इंडिका इन बॉटनिकल टर्म। कैना इंडिका है 16 स्पीसीज है हमारे कंट्री। आमतौर पर जहाँ पर पानी का स्रोत होता है उसी जगह पर स्वतः उगते रहते हैं। तो ये जो प्लांट है इसमें एक कैपेसिटी है। वो क्या कैपेसिटी है कि गंदे पानी को अवशोषित करके अपने प्लांट बॉडी में ले लेता है और उससे माध्यम से पानी साफ हो जाता है।
हमने एक तालाब पर स्टडी किया है पंजाब के एक विलेज में, और उसके ऊपर हमने इस लगभग साल भर स्टडी किया। क्या स्टडी किया? सबसे पहले एक पॉन्ड था जहां पर सीवेज वाटर इकट्ठा हो रहा था, गंदा पॉन्ड था, तो हमने इस तरह के 30 या 40 ऐसे राफ्ट बनाए और उस राफ्ट के ऊपर ये प्लांट लगा दिए। अभी देखें नीचे कोई मिट्टी नहीं है, ये फ्लोटिंग है, इस तरह का ये फ्लोटिंग राफ्ट है जो कि बनाया हमने और उसको इस पॉन्ड के ऊपर छोड़ दिया और उसके ऊपर ये प्लांट छोड़ दिए। प्लांट क्या है, उसके बेस के लिए हमने एक जाली लगाई है और उसमें नारियल के रेशे भर दिए। अब इसका हमने अध्ययन किया कि भाई क्या ये प्लांट जो हैं पानी को साफ कर रहे हैं, तो हमने पाया कि काफ़ी हद तक ये साफ करते हैं और कई जगह पर ऐसा प्रयोग इसका किया गया है। इन प्लांट की मदद से वेस्ट वाटर को ट्रीट करने की कोशिश की जा रही है। क्या इसमें टेक्नोलॉजी है? टेक्नोलॉजी है कि प्लांट जैसे ही गंदे पानी में इसको छोड़ा जाता है तो इसके जो जड़ें हैं, रूट्स हैं, बड़े तेजी से ग्रो करते हैं। सो राइजो फिल्ट्रेशन, रूट्स जो है फिल्टर का काम कर रहे हैं, जो गंदगी है वो प्लांट के बॉडी में ऊपर चला जाता है और पानी धीरे धीरे साफ होने लगता है। सो गंदगी का मतलब फॉस्फेट, नाइट्रेट और इस तरह की जितनी भी कंपाउंड्स हैं वो उस प्लांट बॉडी में चली जा रही है। ये देखो कितना ग्रीन है और इसमें फ्लावर्स भी आ रहे हैं, क्योंकि ये प्लांट बॉडी में सारे का सारा जो न्यूट्रिएंट है या गंदगी है वो जा रहा है और अल्टीमेटली इस पानी को साफ कर रहा है। तो ऐसे मैकेनिज्म से हम लोगों ने कुछ प्रयोग अपने यहाँ इंस्टीट्यूट में किए, फिर इसको वहाँ लगाया और ये प्रोजेक्ट हमने चलाया। तो ये एक अच्छा तरीका था प्लांट बॉडी को साफ करने के लिए और इसको हमने प्रयोग में लाया। इसी तरह का मॉडल चल रहा है, उसका नाम है सिचेवाल मॉडल। There is a person called Sant Balbir Singh Sichewal. ये अभी राज्यसभा के मेंबर बना दिए गए हैं। इन्होंने क्या काम किया? 2004-5 में इन्होंने एक बीड़ा उठाया, एक नदी थी उसका नाम था काली बे रिवर, पंजाबी में उसका नाम है काली बे रिवर। वो नदी धीरे धीरे एक नाले में बदल गई थी, नदी का नामो निशान खत्म हो गया था। तो उसके रिलेवेंस क्या था कि कभी बाबा नानक ने उस नदी में स्नान किया था और सिखों के लिए एक पवित्र नदी मानी जाती थी। तो जब ये नदी पूरी तरह से खराब हो गई, पूरी तरह से गंदी हो गई, इन्होंने सोचा यार ये नदी तो थी यहाँ पर, अब तो नजर नहीं आती। तो उन्होंने 2004-5 में उसको स्वतः साफ करने का निर्णय लिया और उन्होंने बहुत सारे वॉलेंटियर से मिलकर वो नदी को साफ कर दिया। तो धीरे धीरे वो नदी बहने लगी और उसकी स्थिति बदल गई और इस सफाई के कारण इनको बड़ी ख्याति मिली। So he cleaned a river called Kali Bay River in which the Baba Nanak had a holy dip somewhere 500 years back. So this person started cleaning that particular river and in 1 or 2 years he cleaned the river and he became very famous. So in fame ke karan se ab jitne bhi NRIs the bahar mein jo log hain unko bahut support karne lage, inko bahut sare fund diye ki bhai aap ab mere gaon mein bhi aisi koi kaam karo. इन्होंने अपने गांव में एक सिस्टम बनाया इस वाटर क्लीन करने के लिए, लेकिन यह परफेक्ट सिस्टम अभी नहीं है। क्या कर रहे हैं कि सारे गांव से पानी इकट्ठा हो रहा है, उसको स्क्रीन कर रहे हैं, दो टैंक बना रखा है गांव। पहले स्क्रीन कर दिया तो जितने भी लाइट मटेरियल है, प्लास्टिक व्लास्टिक सारे निकल गए, इसमें इस टैंक में गया, उस टैंक से नीचे में कनेक्शन दिया ताकि वो जो लाइट मटेरियल है ऊपर रह जाए और गंदा पानी फिर दूसरे टैंक में चला जाए, यानी कि वो फ्लोटिंग मटेरियल केवल इसी टैंक में रह जाए। यहाँ पर आया और यहाँ से फिर इसमें एक पॉन्ड में छोड़ दिया और इन्होंने एक फ्लोटिंग प्लांट लगा दी, जो कि आपने देखा होगा तरह तरह के पॉन्ड होते हैं, उसमें एक पॉन्ड उसका नाम है डकवीट, वो पूरी तरह से तालाब में फैल जाता है और फैलने के बाद वो जो प्लांट है इसके जो न्यूट्रिएंट्स को, गंदगी को अवशोषित करता है, जैसे आपको मैंने एग्जाम्पल में बताया, और ये पानी धीरे धीरे साफ हो जाता है। लेकिन इतना साफ नहीं हो रहा है जितना ये क्लेम करते हैं, ये टेक्निकली बहुत साउंड तरीका नहीं है। मेरा मानना ये है कि ये दोनों टेक्नोलॉजी को मिलाया जाए और इस पानी को और साफ किया जाए, इसके पश्चात ही इसको इरिगेशन में इस्तेमाल किया जाए, अदरवाइज इट इज नॉट वेरी गुड क्वालिटी ऑफ वाटर व्हाट वी आर गेटिंग थ्रू इट। सो हमारे लिए ये बहुत अच्छे क्वालिटी का पानी नहीं है। सो बलबीर सिंह सिचेवाल हैज बिकम अ रोल मॉडल and it is also named as Green Baba and he is getting lot of fund from NRIs. बहुत सारे गाँव में इनको डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट मिल रहा है, लेकिन अभी टेक्निकली ये साउंड नहीं है प्रोजेक्ट, ये
तो इसके लिए हम लोग कोशिश करेंगे आने वाले दिनों में कुछ प्रोजेक्ट्स करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों हमारे इंस्टीट्यूट ने एक प्रयोग किया, प्रयोग वो था कि यहाँ पर कुछ ऑर्गेनिक फार्मर्स थे उनके लिए एक मार्केट यहीं पर तैयार किया गया। तो आपके स्टेट से आपके पूर्व जो डायरेक्टर थे उत्तर प्रदेश के ओपी वर्मा जी की चेयर, आप लोग नहीं जानते होंगे क्योंकि आप लोग नए हैं, 3 साल पहले ज्वाइन किया, 2015 में हमने इनको यहाँ बुलाया। आपके स्टेट की स्पेशल सेक्रेटरी टेक्निकल एजुकेशन मोनिका सहगल, वो चंडीगढ़ की रहने वाली हैं, वो भी यहाँ पर आ गई। उनकी मदद से हमने एक वीकली मार्केट शुरू किया यहाँ पर, इनके लिए जो लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे थे, जो फार्मर्स थे जो छोटे छोटे पैमाने पर ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे थे। तो वो हमारे पास उस समय 5 या 7 लोग उस दिन आए थे पहले दिन। इसी तरह के काम हम लोग करते रहे और बीच बीच में यहाँ पर एक तरह तरह का सेमिनार होता है, हर एक साल 2 साल में हम काफी बड़े बड़े लोगों को यहाँ पर बुलाते हैं, जिसमें इन्वायरमेंटलिस्ट होते हैं, फार्मर्स होते हैं और तरह तरह के वैज्ञानिक होते हैं। उन सभी लोगों को जोड़कर एक स्कीम बनाई गई, क्या हम 75वें साल में हिंदुस्तान को एक डेवलप कंट्री बना सकते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑफ रूरल इंडिया बाई 2022 का महत्व तो क्या है, 75 साल, लेकिन अमृतकाल, क्या अमृतकाल आ गया है, अमृतकाल अभी नहीं आया। सो इसमें प्लानिंग कमीशन के मेंबर भी थे और कई तरह के वैज्ञानिक यहाँ पर आए, उनके साथ हमने विचार विमर्श किए और कोशिश की कि भाई रूरल डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाया जाए कुछ। इसी समय से एक नेटवर्क हमारा बनता गया, पिछले 8-10 साल से हम लोग इसमें काम करते रहे और तरह तरह के लोगों को यहाँ पर बुलाते रहते हैं। एक किसान चाची हैं जो कि उत्तर बिहार में मुजफ्फरपुर जिले में काम करती हैं और इनको पिछले साल पद्मश्री मिला। उसी तरह से तमाम बड़े बड़े, आपने नाम सुना होगा, इनका फोटोग्राफ भी देखा होगा, हाँ देखिए ये एक आपके व्यक्ति, उनका नाम है राम शरण वर्मा और इन्होंने हाईटेक फार्म बना रखा है बाराबंकी में, दौलतपुर इनका गांव है और इनकी जो टर्नओवर है वो 4 से 5 करोड़ रुपए है। क्या करते हैं, केले की खेती करते हैं, केले का विशेष खेती करते हैं, उनके यहाँ से केला यहाँ पंजाब में भी सप्लाई है और ये बाहर भी सप्लाई करते हैं। इसके अलावा दूसरे क्रॉप्स भी ग्रो करते हैं लेकिन मुख्य रूप से केला, टमाटर, आलू और मेंथा है। सो इन्होंने एक हाईटेक फार्म बना दिया और अच्छे रिसर्च किए और इनका हाईटेक फार्म से अगर आप गूगल पे टाइप करोगे तो ये लिखते हैं राम शरण वर्मा इज 9th fail, लेकिन ही हैज बिकम अ रोल मॉडल इन उत्तर प्रदेश एंड ही लार्ज नंबर ऑफ फार्मर्स। ऐसे कोई बड़े व्यक्ति जो इनके फार्म पर विजिट ना किया हो, चाहे वो जो भी चीफ मिनिस्टर्स हों, इवन डॉक्टर अब्दुल कलाम साहब ने इनके फार्म पर विजिट किया, गवर्नर राम नाइक थे, इसके पहले दूसरे लोग थे, ऑल द मेजर पीपल, इवन द चीफ मिनिस्टर अखिलेश जी और योगी जी के भी साथ काफी करीब से काम करते हैं। सो इज अ रिनॉन्ड पर्सन इन उत्तर प्रदेश, यहाँ पर भी आते रहते हैं बीच बीच में कभी कभी। तो ऐसे लोगों का हमने एक नेटवर्क बनाया हुआ है, तो जब भी कभी भी सेमिनार होता है सारे लोग इधर इकट्ठे होते हैं और इस तरह से हम काम कर रहे हैं। और ये हमारे डायरेक्टर थे जो कि ICT के चेयरमैन, अभी वाइस चेयरमैन थे, अभी वापस ये MNIT जयपुर चले गए। तो हमने इस तरह के प्रोग्राम करके 2015 में यहाँ पर 3000 किसानों का एक सम्मेलन किया है, जो हमारा ग्राउंड है उसी में। तो सम्मेलन के कुछ अच्छे परिणाम निकले, पहले दिन चीफ मिनिस्टर हरियाणा आए, दूसरे दिन गवर्नर आए, तीसरे दिन मनेका गांधी भी आई। ये 3 दिन का बड़ा सम्मेलन था जिसमें 2500 किसान हमारे कैंपस में थे, बगल में एक पॉलिटेक्निक था वहाँ पर भी कुछ प्रदर्शनी लगाई गई। तो ये बड़ा प्रोजेक्ट हमने किया कुछ NGOs के साथ मिलकर। दूसरे तीसरे दिन बादल साहब आए एंड इस प्रोग्राम को टेलीकास्ट भी किया गया, स्ट्रीमलाइन किया गया, लाइव स्ट्रीम किया गया। तो ये सारे प्रोग्राम्स यहाँ चले 3 दिन तक, लेकिन इसका एक परिणाम निकला। परिणाम ये निकला कि जिन लोगों को हमने इसमें शामिल किया था उनका मुख्य काम था अपने आप को हाईलाइट करना, अपने आप को लाइमलाइट में लाना। कुछ NGO के लोग थे और जितने भी फार्मर्स इशू थे वो सब नीचे के नीचे धरे रहे।
यहाँ पर एक डेमोस्ट्रेशन बनाया गया था, उसको किसी को दिखाया नहीं जा सका और कई तरह की चीजें नजर आई. सो दे वेर मोस्ट इंगेज इन देयर ओन बिजनेस, हाउ टू हाईलाइट देयर थिंग्स टू द वीआईपीज. वीआईपीज के बुलाने और जाने में ये सारे सेमिनार बीत गया. मुझे बहुत बुरा लगा कि भाई हमने जिन लोगों के लिए सेमिनार किया उनके बातें तो चर्चा में आई नहीं, और ये जो एनजीओ के लोगों ने हमें चीट कर दिया. और उनका मुख्य मकसद ये था कि जैसे हाईलाइट और नाम कमाने का मकसद था. तो इससे एक मुझे ग्लानी हुई कि भाई हमने इतना बड़ा प्लेटफॉर्म इनको दिया, 2-3 हजार किसान आए, उसका फायदा उन किसानों की जगह पर इन लोगों को हो रहा था. इसी दर्द के कारण हमने सोचा कि खाली सेमिनार वर्कशॉप करने से कुछ नहीं होगा, कि फार्मर्स के लिए कुछ मार्केट क्रिएट करो. सो दैट्स हाउ वी स्टार्टेड दिस वीकली मार्केट हियर. ये जो मार्केट हमने तैयार किया उसके पीछे कहानी यही थी कि वो जो प्रॉब्लम क्रिएट की उन लोगों ने उसके चलते हमने ये शुरुआत की. तो ये मार्केट शुरू हो गई और वीकली मार्केट यहाँ चलने लगी. जैसे ही चलने लगी तो ये जो एनजीओ वाले लोग थे उसने उसका विरोध किया कि भाई यहाँ पर क्यों चल रही मार्केट. या तो हमारे ये डायरेक्टर थे, पूर्व डायरेक्टर हमारे क्लोज मित्र भी थे, लेकिन उसके इनके इन्फ्लुएंस में आकर ये जो मार्केट थी यहाँ 4 महीने चली. 4 महीने के बाद में इन लोगों ने प्रेशर बिल्ड किया कि भाई ये मार्केट बंद हो. और फिर मेरे लिए बड़ी समस्या थी कि ये मार्केट बंद कैसे करें. एक तो शुरुआत ही है, अभी तो 4 महीने चले हैं, फिर ये मार्केट बंद करने की नौबत आ गई. फिर मैंने सोचा कि फिर इसको बंद तो नहीं करना है, किसी ना किसी तक चलाते रहना है. तो यहाँ बगल में पॉलिटेक्निक है, हमारे प्रिंसिपल वहाँ पर साथ, वो हमारे जानने वाले थे, उनके वहाँ पर जगह ले ली. बगल में ही पॉलिटेक्निक, यहाँ पे 100 कदम जाएंगे तो यहाँ पॉलिटेक्निक. हमने मार्केट वहाँ शुरू कर दी और ये वीकली मार्केट हर एक फ्राइडे को लगाई जाती थी और उसमें हमने इंटरनली सपोर्ट इनडायरेक्टली देते रहे. हमारा मकसद था कि क्या ये मार्केट चलेगी, क्या इसकी जरूरत है. तो हमने देखा धीरे धीरे ये मार्केट चल पड़ी, अभी भी चलती है. तो अभी कहाँ किस स्थिति में चलती है वो भी बताता हूँ मैं आपको. तो शुरू के सालों में जो स्टडी की गई उसमें 8-10 फार्मर आते थे हमारे पास. उनका जो इनकम था महीने का वो कितना था, 6-7 हजार रुपया. 6-7 हजार रुपये उनको मिलता था और 4 दिन आते थे महीने में वो वीकली मार्केट में हमारे साथ होते थे. तो 15-16 स्थिति थी. और जब हमने 1.5 साल इस पॉलिटेक्निक में चला लिया, अब धीरे धीरे ये मार्केट जमने लगी. तो जमने लगी तो क्या हुआ कि चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें एक जगह दे दी, वो सुखना लेक के. तो 2017 में हमें जगह मिल गई जून जुलाई में. अब ये मार्केट बहुत व्यवस्थित रूप से चलने लगी. अब हमारे पास 25-30 किसान हो गए थे और यहाँ पर चंडीगढ़ में एक मार्केट एक अच्छी वैल्यू के साथ चलने लगी और यहाँ पर लोग भी बड़े पैमाने पर आने लगे. तो कई तरह के आइटम्स इसमें ऐड कर दिए गए थे, जैसे जाड़े के दिनों में मक्की की रोटी, सरसों का साग ये फार्मर्स बना के लाते थे या फिर वहाँ पे बना के लाते थे, और सारे वेजिटेबल्स और बहुत सारे प्रोडक्ट्स लेकर ये मार्केट इन्होंने जमा दिया. तो मार्केट जम गई और फिर ये धीरे धीरे बड़े अच्छे ढंग से चलने लगी. चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने इनडायरेक्टली हमें सपोर्ट कर दिया और ये मार्केट चलती रही. सो इसका एक सस्टेनेबल सिस्टम तैयार हो गया और ये 2-3 साल बड़े अच्छे से चली. इसी बीच में कोविड आ गया. तो 2018-19 में हमने एक स्टडी किया तो जो इनकम 7,000 थी वो लगभग 24,000-25,000 बन गया एक एक फार्मर का. कोई महीने में 50,000 भी कमा रहा था जो थोड़ा सा सक्षम फार्मर था. और फिर 2019 में स्टडी फर्दर की गई तो लगभग ये 30,000 के आसपास इनकी इनकम थी, कोई 60,000 कोई 70,000 महीने का. और इस तरह से हमारे पास 25-30 फार्मर्स के का एक नेटवर्क तैयार हो गया. लेकिन इसी बीच में मार्च में 2020 में ये कोविड शुरू हो गया. लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारे फार्मर्स की इनकम बढ़ गई. अलग अलग केस स्टडी है. ये राजकुमार आर्या जी हैं, आज नेशनल लेवल पे एक अच्छे फार्मर हैं और उनको नीति आयोग में भी एक मेंबरशिप मिल गई है. सो ही इज डूइंग अ वेरी वेल जॉब और ये 70-80 हजार ये कमा लेते हैं इस मार्केट से, अभी भी कमा रहे हैं. तो इस तरह से कुछ छोटे लोग जिसको 25-30 हजार भी कमाते थे, कुछ बड़े लोग, ये मिक्स होकर और कुछ लोगों ने वहाँ पर इन ऑर्गेनिक फूड मटेरियल को लेकर कुछ वहाँ पर खाने पीने की चीज़ें भी ओपन कर दी. तो इस तरह से लोग यहाँ पर इकट्ठे हो गए और ये मार्केट चल पड़ा. तो चल तो पड़ा, इसके पीछे एक वॉलंटियर्स था, ये मैडम है हमारे पास 2-3
ज्यादातर ये मार्केट जो थे दो तीन महिलाओं पे डिपेंडेंट था, सो दे वर मच इंटरेस्टेड इन मैनेजिंग होल्ड ऑफ द थिंग्स। तो डेढ़ साल के बाद मैंने ज्यादा काम नहीं किया। ये जो महिला, इनका नाम है रमन मान, और कुछ फार्मर्स का जो ग्रुप था उसी वही इसको मैनेज करने लगा। बीच बीच में अगर किसी फार्मर की शिकायत आती थी उनके फार्म को विजिट करते थे और कोई गड़बड़ी पाए जाने से उनको निकाल दिया जाता था। तो इस तरह से ये मार्केट अभी भी चल रही है और हर एक सैटरडे को ये मार्केट या 27 सेक्टर में लगती है। अब से दोबारा ये बात हो रही है कि इस मार्केट को दोबारा इस कैंपस में लगाया जाए और फिर सिस्टमेटिक तरीके से इसको आगे बढ़ाया जाए। हाँ जी, अच्छा अच्छा हाँ, वो तरह कई तरह की समस्याएं आती हैं। तो अभी भी कुछ समस्याएं आ रही हैं, लेकिन इसको देखते हुए एक लड़का है वो हिमाचल प्रदेश में, वो भी हमारे साथ जुड़ गया था। तो इसने क्या किया, 2014-15 से इसने ऑर्गेनिक एप्पल ग्रो करना शुरू कर दिया रोडू में। रोडू है कि शिमला से 100 किलोमीटर दूर किन्नौर के पास। तो इस लड़के ने एप्पल ग्रो शुरू करना शुरू किया और ये भी हमारे नेटवर्क में आ गया। तो हमने ये जो सारी स्कीम चलती थी इसको शिमला हिमाचल यूनिवर्सिटी के कुछ स्टूडेंट्स थे और वहाँ के कुछ टीचर्स थे, उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट किया कि एक आप प्रोग्राम करिए हमारे लिए। सो मार्च 2019 में हमने शिमला यूनिवर्सिटी में एक बड़ा फंक्शन किया। उस फंक्शन में वहाँ के जो गवर्नर थे उनका नाम है आचार्य देवव्रत, जो कि आजकल गुजरात के गवर्नर हैं। ये एक प्रिंसिपल होते थे एक स्कूल में, एक हाई स्कूल है यहाँ पर गुरुकुल कुरुक्षेत्र, उनके प्रिंसिपल थे। इन प्रिंसिपल साहब ने किया था, वो गुरुकुल में कुरुक्षेत्र में एक बड़ा अच्छा सिस्टम तैयार किया था। वहाँ पर बच्चे एजुकेट हो रहे थे और इनके पास लगभग 150 एकड़ का एक फार्म था जहाँ पे ऑर्गेनिक फार्मिंग करते थे और इनके पास एक डेयरी फार्म भी था। ये सारा प्रोजेक्ट कभी, और ये बड़े क्लोज थे हमारे रामदेव, आचार्य रामदेव जो बाबा रामदेव जी के नाम से जानते हैं, उनके बड़े क्लोज थे। और फॉर्चुनेटली वंस अपॉन अ टाइम मे बी इन ईयर 2015-16 प्राइम मिनिस्टर विजिटेड दैट गुरुकुल और इनका सिस्टम देखकर वो बड़े प्रभावित हुए और कुछ दिनों के बाद इनको हिमाचल प्रदेश का गवर्नर बना दिया गया। सो देखिए कैसे किसी व्यक्ति का डेस्टिनी आगे बढ़ता है। सो ही वॉज डूइंग ऑर्गेनिक फार्मिंग एंड ऑल सच एक्टिविटी इन अ स्कूल कॉल्ड गुरुकुल कुरुक्षेत्र हरियाणा, एंड लुकिंग टू दैट प्रोजेक्ट ही वॉज डूइंग वेरी सिस्टमेटिकली देयर, ही वॉज लिफ्टेड एज अ गवर्नर ऑफ हिमाचल प्रदेश। तो इनका मकसद था कि भाई ऑर्गेनिक फार्मिंग के कार्यक्रम को आगे बढ़ाया जाए। तो हमने जब ऐसे वर्कशॉप किया, किसी वर्कशॉप में ये जो लड़का था यंग, जो जोगिंदर सिंह नाम है इसका, अभी भी यहाँ आता रहता है, ये लड़का ही इज आईटी प्रोफेशनल था, एमसीए करके बैंगलोर में काम करता था और पैसे भी कमा रहा था, लेकिन उसने अपने काम सारा छोड़कर इंटरनेट पे ऑर्गेनिक एप्पल ग्रो करने का एक प्रोजेक्ट देखा और इसने फिर काम शुरू कर दिया। तो जैसे ये फंक्शन हुआ तो ये जो एक हमने एग्जीबिशन लगाई थी जिसमें कि ये लोग, ये जो फार्मर का ग्रुप है इनसे मिला, जैसे ही उनको पता चला कि ये लड़के जो है ऑर्गेनिक एप्पल ग्रो कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में, शाम को इन्होंने सारे लड़कों को बुलाया अपने गवर्नर हाउस में एंड ही वांटेड टू प्रोजेक्ट एंड एक्सपैंड दिस प्रोजेक्ट इन होल ऑफ स्टेट ऑफ द हिमाचल प्रदेश। सो हिमाचल प्रदेश में इन्होंने ऑर्गेनिक एप्पल प्रोडक्शन के लिए एक बड़े प्रोजेक्ट चलाए और ये प्रोजेक्ट चलाए और इसके बाद में कुछ दिनों के बाद ये गुजरात, इनके काम की प्रशंसा को देखते हुए बाद में इनको गुजरात ले जाया गया। सो हमने मार्च 2019 में सेमिनार किया और 3-4 महीने के बाद गवर्नर साहब उस गांव में चले गए जहां पर ये लड़के एप्पल ग्रो करते थे उसके घर पे। तो ये जोगिंदर सिंह, जो उसका भाई जितेंद्र सिंह है और उसकी फैमिली है, उसके साथ गवर्नर साहब है, और उसने अपने गांव में ही एक 300 फार्मर्स का एक सेमिनार रख दिया। आई ऑल्सो विजिटेड इन अगस्त 2018
और मार्च 2018 में हमने वो फंक्शन किया था और 3-4 महीने के बाद में यहाँ पर ये बड़ा फंक्शन हुआ। और इस तरीके से ये हिमाचल प्रदेश में भी ये प्रोजेक्ट चालू हुआ। सो दोस्तों, और भी कई केस स्टडीज हैं, लेकिन अभी ये एक व्यक्ति है जिसमें कि दो तीन करोड़ रुपए कमा लिए। एक डेयरी फार्मिंग का काम करता था यहाँ पे, बाद में इसने पिगरी का एक प्रोजेक्ट चलाया और इस पिगरी के प्रोजेक्ट के एक्सपीरियंस के बदौलत ये दो लड़के लीबिया चले गए कुछ दिनों के बाद, 2005-06 की बात है। और लीबिया जाने के बाद उन्होंने ये पिगरी का एक प्रोजेक्ट वहाँ पर चालू किया, इसमें 90 लाख रुपए का इनका इन्वेस्टमेंट था और 2-3 सालों के बाद इनके पास करोड़ों रुपए थे। दे डिड वेरी वेल एंड दैट वाज अ गुड बिजनेस देयर, और वहाँ से बहुत सारा पैसा कमा के आए एंड ही वाज अ डेयरी फार्मर इन पंजाब। सो अब हम लोगों ने सोचा है कि भाई देयर शुड बी इंटीग्रेटेड फार्मिंग विच इज इकोनॉमिकली वायबल एंड इकोलॉजिकली फिजिबल, ऐसा कुछ प्रोजेक्ट हमें करना है जिसके अंतर्गत वी हैव टू हैव सम काइंड ऑफ अ टारगेट। एंड व्हाट मे बी द टारगेट? विलेज सेंटर्ड रेनबो रिवोल्यूशन, वेयर वी आर ट्राइंग टू ग्रो ऑल द थिंग्स इन ऑर्गेनिक वे। इट विल लीड टू द ग्रीन ऑर्गेनिक ग्रीन रेवोल्यूशन, देन वाइट रिवोल्यूशन वेयर वी ऑल्सो प्रोटेक्ट आवर देसी काउस, because the milk of the desi cows has been better in quality than the all foreign breed cows. ये study आई है कि A2 compound पाया जाता है हमारी गायों के milk में जो हमारे लिए सेहतमंद है। So उन गायों के दूध को भी protect किया जाए, yellow revolution लाया जाए ताकि oil seeds crops हो हमारे जिसमें कि तेल की कमी ना हो, sweet revolution कुछ farmers आजकल मधुमक्खी पालन करते हैं जिससे कि स्वीट्स यानी कि हनी जनरेट हो सके, एंड ब्लू रिवोल्यूशन इन द कोस्टल रीजन, देयर आल्सो केमिकल्स हैव टू बी अवॉइडेड क्योंकि जो झींगा का कल्टीवेशन है, श्रिम्प कल्टीवेशन, उसमें बहुत सारा केमिकल का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसके चलते वहाँ की इकोलॉजी पूरी खराब हो गई। सो इस तरह से वी हैव टू प्रोजेक्ट द मल्टी डायमेंशनल डेवलपमेंट एंड दैट बी मल्टी कलर, एंड दैट्स हाउ इट मे बी टर्म्ड एज विलेज सेंटर्ड रेन राम केंद्रित इंद्रधनुषीय क्रांति लाने की आवश्यकता है जिसमें जैविक तरीके से श्वेत क्रांति आए, जैविक तरीके से हरित क्रांति आए, मधु क्रांति को हम लोग बढ़ावा दें, नीली क्रांति समुद्री क्षेत्रों में हो और जितने भी ऑयल सीड्स के क्रॉप हैं पूरे देश भर में बनाए जाएं और जो पारिस्थितिकी और पर्यावरण के जो इम्पोर्टेंट हॉट स्पॉट्स हैं, उसको कहते हैं बायो हॉट स्पॉट्स, उसको भी बचाने की विशेष आवश्यकता है। So, thank you very much.